हाँ, तो देखिए बच्चों, आज हम मानव में होने वाले कुछ सामान्य रोगों की चर्चा करेंगे। सामान्य रोग का टॉपिक अपने 12th में भी है। रीट लेवल फर्स्ट और सेकंड दोनों का टॉपिक है, मानव में होने वाले कुछ सामान्य रोग। सबसे पहले अपन कुछ जीवाणु जनित रोगों की बात करते हैं। ऐसे रोग जो किसी जीवाणु के कारण होते हैं उनको जीवाणु जनित रोग कहा जाता है। वो बाद में अपन बात करेंगे। रोगों को मुख्यतः जीवाणु जनित, विषाणु जनित, परजीवी जनित अनेक भागों में बांटा गया है। सबसे पहले अपन बात करते हैं जो बैक्टीरिया से होने वाले रोग हैं वो कौन कौन से। देखो, जीवाणु जनित रोग में सबसे पहली यदि मैं बात करूं तो बेटा याद रखना, टाइफाइड एक रोग है। क्या है? टाइफाइड रोग है। ठीक है, इसको नॉर्मल भाषा में अपन गांव के अंदर भाव भी कहते हैं। ठीक है, ये जीवाणु के कारण होने वाला रोग है। इसका रोग कारक है वो बेटा साल्मोनेला टाइफी है। साल्मोनेला, साल्मोनेला टाइफी। ओके, याद रखना। इसके अंदर यदि अपन बात करें कि प्रभावित अंग कौन से हैं, प्रभावित अंग यदि कौन से हैं तो इसके अंदर बेटा जी आमाशय और छोटी आंत, आमाशय और छोटी आंत को ये प्रभावित करता है। अधिक यदि हो जाए, अपने दवा नहीं ली और टाइफाइड रोग यदि ज्यादा फैल जाए तो ये आमाशय के अंदर छेद कर देता है। याद रखना, आमाशय के अंदर छेद कर देता है। और इसका परीक्षण है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। परीक्षाओं के अंदर बड़ा प्रश्न आता है कि टाइफाइड की जो जांच है ना, परीक्षण या जांच, वो क्या है। तो टाइफाइड के लिए विडोल परीक्षण किया जाता है। कौन सा परीक्षण किया जाता है? विडोल परीक्षण किया जाता है। तो देखो, दो तीन बात ये याद रखनी, इनमें से क्वेश्चन आता है कि टाइफाइड कौन सा रोग है? जीवाणुजनित रोग है। इसको भावुक भी कहते हैं। रोग कारक क्या है इसका? साल्मोनेला टाइफी। प्रभावित अंग क्या है? आमाशय और छोटी आंत। परीक्षण या जांच क्या है इसकी? विडोल परीक्षण इसके लिए किया जाता है। ओके, इसका एक शॉट ले लीजिए आप। ओके, देखो अब दूसरे रोग की बात करते हैं अपन। दूसरा जीवाणुजनित रोग है बेटा जी न्यूमोनिया। न्यूमोनिया, न्यूमोनिया। ठीक है, न्यूमोनिया का जो रोग कारक है, रोग कारक है वो है बेटा जी स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। ठीक है, छोटे बच्चों में ज्यादातर होने वाला रोग है। इसमें होता है छोटे बच्चों के अंदर होता है, बड़ों में भी हो जाता है न्यूमोनिया, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना, लेकिन ज्यादातर छोटे बच्चों में होता है। ठीक है, अच्छा, न्यूमोनिया रोग है। इसमें यदि अपन प्रभावित अंगों की बात करें, प्रभावित अंग कौन से हैं, तो इसके अंदर ये प्रभावित करता है अपने श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है। ठीक है, और न्यूमोनिया रोग यदि अधिक हो जाए, बहुत ज्यादा यदि अधिक हो जाए न्यूमोनिया रोग, तो इसके अंदर क्या होता है, ये अपने नाखून, नाखून और जो त्वचा है या होठ मान ले, त्वचा है, वो क्या हो जाते हैं, त्वचा होठ भी, है ना, ओष्ठ जो अपने हैं वो क्या हो जाते हैं, नीले पड़ जाते हैं न्यूमोनिया रोग के अंदर। ठीक है ना, ये दो तीन बातें हैं न्यूमोनिया रोग की। मुख्य इसका क्या है? रोग कारक है स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी। स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी इसका रोग कारक है। चलो अब अपन और दूसरे रोग की बात करते हैं। एक बात करते हैं अपन कुष्ठ रोग की। कुष्ठ रोग, कुष्ठ रोग तीसरा रोग है, जीवाणुजनित रोग है। इसको कोड भी कहते हैं भी, कोड, कुष्ठ रोग या कोड। इसके यदि अपन रोग कारक की बात करें, रोग कारक की बात करें तो माइको, माइको बैक्टीरियम, बैक्टीरियम लेप्री, माइको बैक्टीरियम लेप्री इसका रोग कारक है। इसके अंदर लक्षण क्या होता क्या है? त्वचा के ऊपर सफेद दाने बन जाते हैं, सफेद चिकटे बन जाते हैं, सफेद निशान बन जाते हैं इस रोग के अंदर। और फिर भयंकर रोग है इसका, यदि बहुत ज्यादा फैल जाए
तो फिर अंग है ना वो क्षतिग्रस्त होने लगते हैं और सारे अंगों को फिर काटना पड़ता है। इसके कारण होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्री के कारण होता है। कौन सा रोग है? कुष्ठ रोग या कोढ़ रोग। ओके, चलो और अगले रोग की अपन बात करते हैं। चौथा देखो अपना टिटेनस। टिटेनस रोग है ये, कहीं से अपना कुछ कट जाए और लोहे की वस्तु से कट जाए, अपन मिट्टी में घूम रहे हैं तो पक्का ही टिटनेस होता है। ये भी एक जीवाणु है। तो इसका रोग कारक क्या है? रोग कारक क्या है? क्लो स्ट्रीडियम। क्लो स्ट्रीडियम टिटेनी इसका रोग कारक है। क्लो स्ट्रीडियम टिटेनी इसका रोग कारक है। इसमें लक्षण क्या है? गले में या बोले अपन गर्दन में ऐंठन आने लगती है। ऐंठन होने लगती है, बोले तो जकड़न होने लगती है। और ज्यादा यदि फैल रहा है, अपने दवा नहीं ली, तो लास्ट में मनुष्य की मृत्यु भी टिटनेस से हो जाती है। ठीक है, रोग कारक इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी। ठीक है, चलो अगले रोग की बात करते हैं अपन। अगला देखें तो देखो क्षय रोग। क्षय रोग इसी को तपेदिक भी कहते हैं, इसी को टीबी भी कहते हैं। ठीक है, इसके यदि अपन रोग कारक की बात करें, रोग कारक की बात करें तो इसका रोग कारक है माइको बैक्टीरियम बैक्टीरियम ट्यूबर ट्यूबरकुलोसिस। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस इसका रोग कारक है। इसके अंदर यदि प्रभावित अंग की अपन बात करें, प्रभावित अंग की यदि अपन बात करें तो फेफड़े इसमें प्रभावित होते हैं। और पूरा यदि अपन बात करें तो श्वसन तंत्र पूरा ही प्रभावित हो जाता है। कौन सा रोग है? टीबी, क्षय रोग, या इसको तपेदिक भी इसको कहा जाता है। ठीक है, चलो ये कुछ जीवाणु जनित रोग थे इंपॉर्टेंट, जो नीट, रीट, फर्स्ट सेकंड दोनों लेवल, 12th एग्जाम तीनों में आने की संभावना है। एक और रोग है अपना, वो भी जीवाणु जनित ही है, उसकी बात करते हैं अपन। देखो डिप्थीरिया। डिप्थीरिया इसके रोग कारक की यदि अपन बात करें तो कोरिनो बैक्टीरियम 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 डिप्थीरियाई डिप्थीरियाई ये इसका रोग कारक है। रोग कारक की याद करना है इसमें, और कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। इसमें यदि प्रभावित अंग की अपन बात करें तो श्वसन तंत्र इसमें प्रभावित होता है। कोरिनो बैक्टीरियम डिप्थीरियाई रोग कारक है इसका। एक और यदि अपन जीवाणु जनित रोग की बात करें तो देखो हैजा, सब जानते हैं, गर्मियों में धूप में घूमते हैं तो सबके होता है अपने। और रोग कारक इसकी बात करें, इसका रोग कारक क्या है? रोग कारक क्या है? तो विब्रियो कोलेरी, विब्रियो कोलेरी इसका रोग कारक है। यदि अपन बात करें कि इसमें प्रभावित अंग क्या है, प्रभावित अंग क्या है, तो प्रभावित अंग इसमें क्या है? पाचन तंत्र है, पूरा पाचन तंत्र है। ओके, ठीक है। अगला देखो, एक और बात करते हैं अपन। अगला रोग है अपना पीलिया। पीलिया इसके यदि अपन रोग कारक की बात करें तो इचिटेरो हेरेगी इसका रोग कारक है। इसके अंदर पीलिया में पता ही है अपने को,
त्वचा, आंख और नाखून, नाखून ये पीले पड़ जाते हैं, पीले हो जाते हैं। ठीक है, ये कौन सा अपना पीलिया रोग। इसमें यकृत है ना, यकृत, यकृत निष्क्रिय हो जाता है, यकृत इसमें निष्क्रिय हो जाता है, कम काम करता है यकृत। ये कुछ रोग थे। देखो और एक बात बताऊं आपको, इनसे संबंधित बात है। एक छोटे बच्चों को डीपीटी का टीका लगाया जाता है। किसका टीका लगाया जाता है? डीपीटी का टीका। ठीक है, डीपीटी का टीका याद रखना 3 रोगों के लिए लगता है, 3 रोगों के लिए कंबाइंड टीका है। डी का मतलब यहां होता है डिप्थीरिया। क्या है? डिप्थीरिया। पी का मतलब होता है पर्टूसिस, पर्टूसिस। और टी का मतलब होता है टिटनस। तो 3 रोग, डिप्थीरिया, पर्टूसिस और टिटनस के लिए कौन सा टीका लगाया जाता है? डीपीटी का टीका लगाया जाता है, याद रखना। और तो पढ़ लिया आपने। पर्टूसिस बोले तो किसको कहते हैं? इसको अपन कुकर खांसी भी कहते हैं, या इसको अपन काली खांसी भी कहते हैं, काली खांसी भी कहते हैं। पर्टूसिस को क्या कहते हैं? कुकर खांसी या काली खांसी इसको कहा जाता है, याद रखना। और यदि अपन ये बात करें कि इसका रोग कारक क्या है, तो बेसिलस, बेसिलस पर्टूसिस इसका रोग कारक, बेसिलस पर्टूसिस इसका रोग कारक है। ठीक है, चलो बेटा याद रखना। आज ये 5 रोग पढ़े अपन ने, याद रखने हैं। 12th के इंपॉर्टेंट टॉपिक है। रीट लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड दोनों का टॉपिक है, आने की संभावना है दोनों की। डीपीटी का टीका देख लिया आपने। एक छोटे बच्चों के जन्म के समय बीसीजी का टीका लगाया जाता है। किसका टीका लगाया जाता है? बीसीजी का टीका लगाया जाता है। ये याद रखना टीबी के लिए होता है। किसके लिए है? टीबी के लिए ये टीका लगाया जाता है। ओके बेटा जी, आज की क्लास में मात्र इतना ही।